कोलंबो के अंदर कल सुपर 8 का मैच था, पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड का। लेकिन यहाँ पर कोई भी टीम मैच नहीं जीत पाई। जो मैच जीता है वो जो है बारिश ने जीता है। पहली गलती तो पाकिस्तान ने ये कर दी कि टॉस जीतकर जो है उन्होंने बल्लेबाजी का फैसला कर लिया। क्योंकि जब बारिश आ रही थी, पहले से ही टॉस से पहले से ही बारिश हो रही थी हल्की हल्की, तो पाकिस्तान के कैप्टन को ये मानना था कि उनको जो है वो टॉस जीतने के बाद पहले बॉलिंग करनी चाहिए थी। क्योंकि जो लो ओवर के जो मैचेस होते हैं उनमें जो है अगर कोई पहले बैटिंग करता है तो वो ज्यादातर मतलब हार ही जाता है, वो चेज नहीं कर पाता है। लेकिन पहली गलती तो उन्होंने टॉस जीतकर बैटिंग का ही फैसला किया, लेकिन वो मैच ही नहीं हो पाया। जो है वहां पर बारिश जीत गई, वो मैच जो है वो एवेंटेड हो गया, रद्द हो गया। अब पाकिस्तान की यहाँ पर जान बच गई, क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम जैसी फॉर्म में है ना, वो आज बहुत ही जबरदस्त, वो कल जो है बहुत ही जबरदस्त तरीके से पाकिस्तान को पेलने वाली थी। लेकिन पाकिस्तान के जो कुछ फैंस थे वो बोल रहे हैं हमारी पाकिस्तान की टीम इस बार जो है वो न्यूजीलैंड को पेल देती। ये पाकिस्तान के जो चचा है वो बोल रहे थे, लेकिन इनको नहीं पता कि जब ये हारने लग जाते हैं, ये मुंह में उंगली देकर है ना फिर चबाने लग जाते हैं। दोनों तीनों उंगलियां मुंह में देकर चचा पाकिस्तानी वो चबाने लग जाता है, उसको बोलने के लिए एक भी शब्द नहीं मिलता। लेकिन चचा पाकिस्तानी बार बार इंटरव्यू ये दे रहा था कि न्यूजीलैंड को जो है वो बारिश ने बचा लिया, न्यूजीलैंड को जो है वो बारिश ने बचा लिया। लेकिन वो उल्टा बोल रहा था, पाकिस्तान को बारिश ने बचा लिया। क्योंकि फिन एलन भी जो है वो फॉर्म में है, टिम सेफर्ट भी फॉर्म में है, और आपके रचिन रविंद्र भी फॉर्म में है, मिचेल सेंटनर भी, माइकल ब्रेसवेल भी, सभी बैट्समैन और बॉलर जो है न्यूजीलैंड के सभी फॉर्म में है। लेकिन पाकिस्तान का आप एक बैट्समैन बॉलर का नाम बता दो कि कोई भी फॉर्म में हो, सभी के सभी फ्लॉप जा रहे हैं और फ्लॉप ही रहेगी पूरे T20 वर्ल्ड कप के अंदर। और भिखारी सोच रहे हैं कि हम T20 वर्ल्ड कप जीत जाए, लेकिन ऐसा नहीं होगा। बाकी आपको क्या लगता है, क्या इंग्लैंड के सामने पाकिस्तान की टीम अगला मैच जीत पाएगी या नहीं? कमेंट्स करके जरूर बताएं।